ये लाइनर ये पूरे घिस चुके हैं, कुछ बचा नहीं है। नंबर के हिसाब से मिलती है। हेलो दोस्तों, ये देखो व्हील पूरी अंदर से बेरिंग वगैरह निकाल के पूरी सर्विस कर रहे हैं शैलेश भाई हमारे। शैलेश भाई, इसमें टाइम कितना लगता है? 1 से 1.5 घंटा होता है दोनों सर्विस। बोलो एक बार और। 1 से 1.5 घंटा दोनों सर्विस का। आपको ये बता रहे हैं कि 1 से 1.5 घंटा होगा व्हील सर्विस का, और कम्प्लीटली कर देंगे। और यदि बेरिंग बदलने की ज़रूरत होगी तो चेंज भी करनी पड़ी तो चेंज भी कर देंगे। आगे का हमारा ये कंप्लीट हो चुका है, पीछे का बाकी है। आप देख सकते हो, अब कंप्लीटली फ्री एकदम घूम रहा है। ये कंप्लीट हो गया शैलेश भाई। ये पीछे का काम स्टार्ट हो चुका है। टायर निकलने के लिए पीछे का खोलना अगर ज़रूरी पड़ता है, क्योंकि टायर निकलेगा नहीं। बेरिंग चेंज करवी पड़े कि चालशे? करवी पड़े कहीं बंदे के एक बंदे दोनों बेरिंग चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, क्योंकि पीछे बहुत दिक्कत कर रही थी। डिस्क ब्रेक भी आप देख सकते हो, मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। देखिए तो आपको ये डिस्क ब्रेक एक पूरे घिस चुके हैं, और जब ब्रेक मारते हैं तो आवाज़ आती है, तो ये भी चेंज करवा देते हैं। ये भी हम ओरिजिनल वाले डलवाने वाले हैं, और ये बेरिंग निकाल रहे हैं।
हिल रहा है, तो हिलेगा तो ये टूट भी चुकी है। और ये डिस्क ब्रेक का पूरा चेंज कैसे होता है। आप देख सकते हो कि ये ईयर है, ये लाइनर आते हैं ना, पहले इसको लाइनर कहते हैं। तो ये लाइनर ये पूरे घिस चुके हैं, कुछ बचा नहीं है। निकाल ली है हमने। बेरिंग में नंबर आता है कि फिर कि सबकी बेरिंग सेम होती है? नंबर आवा। आप देख सकते हो कि इसमें नंबर आते हैं, नंबर के हिसाब से मिलती है। चलो ठीक है, हम ये बेरिंग और लाइनर हम लेके आ रहे हैं। हमारे लाइनर है ये आ चुके हैं। इसमें कितना फर्क पड़ रहा है रात दिन का। हमारे बेरिंग और लाइनर दोनों नए डल चुके हैं। आप फिटिंग वापस कर रहे हैं।